नमस्कार दोस्तों। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी बार बार छींक आने की समस्या से राहत पाने के कुछ असरदार घरेलू उपचार। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप मेरी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहे। साथ ही वीडियो को लाइक व शेयर करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे और लोग भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। दोस्तों, आप सुबह सुबह उठते हैं और छींकना शुरू कर देते हैं, और यह प्रक्रिया कुछ समय तक लगातार चलती रहती है। इससे आप में चीड़ पैदा होती है और आप चाहते हैं कि इससे आपको जल्दी ही मुक्ति मिले। इसलिए अगर आप इसका उपाय ढूंढ रहे हैं तो आपको कुछ घरेलू उपचारों की मदद लेनी चाहिए। छींकने की परेशानी के लिए कई दवाइयाँ मौजूद होंगी, पर सारे उपचारों के बीच घरेलू उपचार सबसे सही होते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही घरेलू उपचारों के बारे में बताते हैं जिससे आपको छींक की समस्या से तुरंत राहत मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं। नंबर 1, अदरक। छींक की परेशानी के लिए सबसे घरेलू उपचार है अदरक। इसे आप चाय में डालकर या पाउडर बनाकर गुड़ के साथ ले सकते हैं। नंबर 2, लहसुन। दूसरा राहत देने वाला उपचार आप लहसुन से कर सकते हैं। यह एंटीबैक्टीरियल होता है। कुछ लहसुन को कूटकर पानी में डालकर उबाल ले। अब पानी में से लहसुन छान ले और पानी पी ले। आप लहसुन को कूटकर उसकी सुगंध भी ले सकते हैं। नंबर 3, दालचीनी। दालचीनी में एंटीवायरल गुण होते हैं। एक चुटकी दालचीनी पाउडर को शहद में मिलाकर पिए। यह छींक और जुकाम का काफी असरदार निवारण है। नंबर 4, शहद और नींबू। अगर आप छींक से तुरंत राहत चाहते हैं तो शहद और नींबू को मिलाकर ले। शहद एंटीबैक्टीरियल होता है और नींबू में विटामिन सी होता है। इन दोनों को गुनगुने पानी में मिलाकर पिए। इससे आपकी छींक कम हो जाएगी। नंबर 5, यूकेलिप्टिस का तेल। यह तेल छींक में रामबाण इलाज कहलाता है। खोलते पानी में इस तेल की कुछ बूंदें डाल दे। इसके भाप को अंदर ले। इससे छींक और बंद नाक में काफी आराम मिलेगा। नंबर 6, काली मिर्च। अगर आप लगातार छींक से काफ़ी परेशान हैं तो आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर ले और इसे गुनगुने पानी के साथ ले। इससे जुकाम और छींक में आराम मिलेगा। नंबर 7, सौंफ की चाय। सौंफ में एंटीवायरल और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। खोलते पानी में 1 चम्मच सौंफ पाउडर डालकर इस चाय को बना ले। इससे छींक में आराम मिलता है। नंबर 8, गर्म पानी का भाप ले। गर्म पानी का भाप लेने से बलगम पिघलता है और नाक साफ होती है। यह छींक से काफ़ी राहत दिलाता है। नंबर 9, हल्दी। हल्दी में करक्यूमिन होता है, जो असरदार सर्दी खांसी की दवा होती है। इससे एलर्जी और छींक से छुटकारा मिल जाता है। इसे आप सब्जी बनाते वक्त करी में भी डाल सकते हैं या पाउडर की तरह भी ले सकते हैं। नंबर 10, ओकरा। ओकरा से छींक और बहती नाक में तुरंत आराम मिलता है। ओकरा में चिपचिपा पदार्थ म्यूसिलेज होता है, जो छींक में तुरंत आराम दिलाता है। बीज निकालकर ओकरा के बाहरी हिस्से को उबाल ले और इसे ठंडा कर पानी के साथ ले। नंबर 11, हींग। अगर आप लगातार छींक और बहते नाक से परेशान हैं तो थोड़ा सा हींग लेकर इसकी गंध को अंदर ले। इससे छींक में आराम मिलेगा। नंबर 12, पान का पत्ता। यह छींक का सबसे सही घरेलू उपचार है। आपको 1 चम्मच पान के पत्ते का जूस पीना है। इससे लगातार होती छींक रुक जाएगी। नंबर 13, पुदीने का तेल। छींक का एक और असरदार और घरेलू उपाय है पुदीने का तेल। खोलते पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डाल दे। इसकी भाप को अंदर ले। इससे छींक में काफ़ी राहत मिलती है। नंबर 14, अजवाइन। पानी उबालकर उसमें 1 चम्मच अजवाइन डालें। अब इसे छानकर इसमें 1 चम्मच शहद मिला लें और इसे पिए। इससे छींक और बहती नाक पर तुरंत असर दिखेगा। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे घरेलू उपचार जिनकी मदद से आप बार बार छींक आने की समस्या से राहत पा सकते हैं। आपको ये घरेलू नुस्खे कैसे लगे हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं, और साथ ही अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर ज़रूर करें। हम आप तक ऐसी ही नई और बेहतरीन जानकारियाँ पहुँचा सके, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।